अगर कॉल रिकॉर्डिंग करने के समय आपका फोन भी बोलता है तो ये चीज एडिटेड भी है और आपका शर्मिंदा भी कर सकता है। तो ये चीज कैसे बंद करना है चलो बताता हूँ। तो आप Realme, Oppo, OnePlus यूजर हो तो सिंपली प्ले स्टोर में जाना है और सर्च करना है कोड डायलर एंड फोन में इंस्टॉल करने के बाद एंड इस ऐप को डिफॉल्ट डायलर में सेट कर देना है और पुराना वाला डायलर को आपको हटा देना है, क्योंकि आपसे इस वाले डायलर से आपका सब कॉल करना पड़ेगा। आपसे जब आप किसी और का कॉल रिकॉर्ड करोगे तब ये वाला प्रॉब्लम नहीं आएगा। आपके पास किसी और कंपनी का फोन है तो चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट पे जरूर बता देना, नेक्स्ट वाले वीडियो में सब बता दूंगा।